मैं गेम ओपन करते ही देखता हूँ ये क्या है। ये दे रहा है इमोट किलिंग रेटिंग और ये दे रखा है, देखो यहाँ बनी वर्स। ये मैंने क्या देख लिया कि बनी आने वाला है अपने गेम के अंदर। बनी के इवेंट आ गया है, कुछ इस प्रकार है। ये 500 में उसका वॉइस पैक है 3, ये एक वाउचर है और एक इमोट है जो कि सही है, काफ़ी मस्त इमोट है। और ये कुछ टास्क हैं, टास्क बहुत खतरनाक नहीं लेकिन हैं। बनी वॉरियर से एक बीआर खेलना है, डैमेज देना है, 5 डेली मैच खेलना है। 5 रैंक, 3 रैंक, 1 रैंक, कुल इतने मैच खेलना है। डेली हमें लिमिट दिया गया 10-10। चलो ये सही है, लेकिन सबसे मेहनत की काम है इसमें। देखो इसमें क्या करना है, 3 मैच खेलना है, 1 बोया करना है, 30 मिनट खेलना, 3 ठो क्राफ्ट मैच का मैच खेलना है। और इधर देखो 4 दिन लॉगिन करना है, 300 मिनट खेलना है, रैंक खेलना है 5, फिर 15, उसके बाद 25। इतना मतलब इतना हार्ड गेम नहीं, इतना हार्ड टास्क कौन देता है आखिर। इतना ज़्यादा हार्ड है ये टास्क। 25 गेम, वो भी एक हफ्ते में खेलना है। यहाँ देखो, यहाँ दिखाएगा एक हफ्ते, ये 6 दिन कुल चलेगा। 15 तारीख को दूसरा आएगा। तो बस आज का यही था वीडियो। और हाँ, ये बनी दे रखा है कुछ डरागरम टगरम करके, इसको मैं क्लेम कर लेता हूँ। ये बनी टॉप वाला बनी है, तीनों बनी है, लेकिन इसमें लाओ इसको ही क्यों करते हैं। अच्छा, मेरे पास एक बनी पहले से है, ये वाला बनी मेरे पास परमानेंट है, और ये दोनों मिला है तो इसको क्यों करते हैं 3 दिन के लिए। हालांकि ये भी सही, लेकिन ये वाला मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। तो यही था आज का वीडियो। सबको बाय बाय, गुड बाय, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए